बहुत समय पहले आकाश में चांद की दो छायाएं होती थीं। एक छाया हर रात चांद के साथ आसमान में घूमती और दूसरी धरती पर उतरकर बच्चों के सपनों को रोशन करती। एक दिन धरती पर आई छाया को गांव का एक लालची आदमी पकड़कर बोतल में बंद कर ले गया। अब बच्चों के सपने अंधेर होने लगे और चांद भी आधा सा उदास दिखने लगा। तभी एक नन्ही चिड़िया ने साहस करके बोतल की चाबी चुरा ली और छाया को आजाद कर दिया। छाया फिर से चांद और बच्चों के सपनों में लौट आई।